विश्व स्वास्थ्य संगठन स्क्यानर रे भारत में तैयारी होता कफ सिरप भारतीय कफ सिरप जो गांबिया 66 जन छोट पिलांकर मृत्यु होता आशंका भारतीय कंपनी मेडेन फार्मास्यूटिकल प्रस्तुत कर चारोटी कफ सिरप और कोल्ड सिरप जांच आरंभ कर WHO। एक कफ सिरप जो छोट पिलांकर किडनी समस्या देखा पिलांकर मृत्यु होता अभियोग होईछि। अभियोग पर विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षर मेडेन फार्मास्यूटिकल सिरप गुड़िक प्रति सतर्क रहा कहुଯାଇଛି। विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षर ट्वीट कर कहुଯାଇଛି जे गांबिया ठारे होइतिबा चारोटी दूषित बा विवादीय मेडिकल प्रोडक्ट पई अलर्ट जारी करा जायछि। विश्व स्वास्थ्य संगठन स्क्यानर रे भारत में तैयारी होता कफ सिरप भारतीय कफ सिरप जो गांबिया 66 जन छोट पिलांकर मृत्यु होता आशंका भारतीय कंपनी मेडेन फार्मास्यूटिकल प्रस्तुत कर चारोटी कफ सिरप और कोल्ड सिरप जांच आरंभ कर WHO। एक कफ सिरप जो छोट पिलांकर किडनी समस्या देखा पिलांकर मृत्यु होता अभियोग होईछि। अभियोग पर विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षर मेडेन फार्मास्यूटिकल सिरप गुड़िक प्रति सतर्क रहा कहुଯାଇଛି। विश्व स्वास्थ्य संगठन पक्षर ट्वीट कर कहुଯାଇଛି जे गांबिया ठारे होइतिबा चारोटी दूषित बा विवादीय मेडिकल प्रोडक्ट पई अलर्ट जारी करा जायछि।